Bismillahirrahmanirrahim. Today we are going to start with the components of computer, in which we are going to discuss about output and output devices. The topic of discussion in this class is output devices. We had started the components of computer. First of all, to learn what is an output and what are output devices, we are coming towards the first definition of output. An output is the data that has been processed. Output जो है एक processed data है जिसको हमारी input के response में computer ने process किया हुआ है. And it is useful by user or machine for future processing. Output device क्या होता है कि ऐसा device जो कि output को produce करने के लिए utilize किया जाता है. Output device is basically a hardware device. In this picture, you can see different types of output devices are shown. This is your monitor. Nowadays, we are using, majority of the people are using laptops. Some of the people are using desktop as well. So this monitor is an output device. We are presenting the output on the screen. You can see the speakers. Speakers are producing output in the form of audio. This is your printer. When you are finished your work and you want a hard copy means your you want your information in a tangible format, in a physical format that you can touch. So we are in need of printer. This is your projector. ठीक है, ये आपका projector होता है जो कि आपको rays की form में कहीं भी project कर देता है आपके output को. So these are different type of output devices. First of all, what is an output? Output is any information that is processed by the computer in response to the user input. Output हमारे पास soft form में भी होती है, यानी soft copy भी होती है output की, और हमारे पास hard copy भी होती है. Soft copy that cannot be touched. For example, in your laptops, you are watching something, you can see something on the screen, but we are unable to touch it. So this is the soft copy, any soft output. And if we can touch the hard copy of the output, this is on. And matlab, if we can touch the information, you have made an assignment and you have taken its print out. So now it is in the form of tangible shape, a physical existence ban gayi information ki aap use touch kar sakte. So this is known as hard copy. Output is in of two forms, soft copy and hard copy. So what are output devices? The physical components that are used to produce output in response to the user input. ऐसे डिवाइसेस जो कि यूजर के आउटपुट शो करने के लिए, आउटपुट देने के लिए यूज किए जाते हैं, आउटपुट डिवाइसेस कहलाते हैं. दीज आर द एग्जांपल्स. हेडफोन्स है, वो आपको ऑडियो सुना रहे होते हैं. स्पीकर्स आपको वॉइस सुना रहे होते हैं. प्रोजेक्टर आपको आपकी आउटपुट दिखा रहे होते हैं जहां भी आप उसे कर दे. प्लॉटर, प्रिंटर, मॉनिटर. प्लॉटर आर लाइक प्रिंटर्स ना, जहाँ पे जिसमें मैप्स और डिफरेंट डिफरेंट दूसरी चीजें जो है वो मॉनिटर और डिस्प्ले डिवाइसेस. जो मॉनिटर हमारे होते हैं या डिस्प्ले डिवाइसेस होते हैं, ये हमारी आउटपुट को एक स्क्रीन के ऊपर प्रेजेंट करते हैं. दे आर लाइक टेलीविजन, आपके टेलीविजन की तरह आपको नजर आते हैं. ठीक है, अपनी आउटपुट को अपनी स्क्रीन पर डिस्प्ले करते हैं. दे आर प्रेजेंटेड इन डिफरेंट साइजेस एंड स्पेसिफिकेशंस. आउटपुट की जो आउटपुट हमारे मॉनिटर प्रोड्यूस करते हैं, वो आउटपुट सॉफ्ट फॉर्म में होती है बिकॉज हम उसे टच नहीं कर सकते. आपके पास डिफरेंट कैटेगरीज के आउटपुट होते हैं. मोनोक्रोम मॉनिटर्स होते हैं जो आउटपुट प्रोड्यूस करने के लिए यूटिलाइज होते हैं. उनमें से एक कहलाता है मोनोक्रोम मॉनिटर, एक कहलाता है कलर मॉनिटर. जब हम बात करते हैं मोनोक्रोम, मोनो मीन वन, सो अकॉर्डिंग टू द टर्मिनोलॉजी यू कैन अंडरस्टैंड मोनोक्रोम मॉनिटर. इट इज बेस्ड ऑन अ सिंगल कलर. मोनो मीन वन, chroming color, one color, or it can be seen in white, blue, or black, black and white. You can say
These are monitors are based on the old monitors, you can say कि जो पहले हमारा old वर्जन होता था, just like your ATM machines हैं, उनकी स्क्रीन्स जो हैं वो मोनोक्रोम होती हैं, वन कलर बेस्ड होती हैं, जो ब्लैक व्हाइट ग्रे यानी वन सिंगल कलर में. सम मोबाइल फोन्स जो हैं जो कि कलर नहीं होते, कलर मोबाइल फोन से पहले जो आपके पास स्क्रीन्स आ रही होती थी, और स्पेसिफिक आपके डिवाइसेस होते हैं कुछ ऐसे पेजर्स वगैरह ओल्ड जो होते हैं. अब आजकल तो हर चीज आपको कलर में अवेलेबल है, तो ऐसे मॉनिटर्स ऐसी स्क्रीन्स को मोनोक्रोम कहलाती हैं जो कि सिंगल कलर बेस्ड होती हैं. कलर मॉनिटर जो आपके डिस्प्ले डिवाइसेस हैं वो दे आर बेस्ड ऑन द कलर आउटपुट. अब कलर जो है मोस्टली जो हमारे पास आजकल जितना भी डिस्प्ले आ रहा है, आपकी एलईडीज हैं, आपके लैपटॉप की स्क्रीन्स हैं, आपके मॉनिटर्स जितने भी हैं, ये बेसिकली थ्री कलर कंपोनेंट्स पे बेस होते हैं जो कि जिसको हम कहते हैं आरजीबी. आर स्टैंड्स फॉर रेड, जी फॉर ग्रीन एंड बी फॉर ब्लू. आरजीबी कलर स्कीम के ऊपर बेस करे होते हैं जो कि मिल के आपके पास प्लेंटी ऑफ कलर्स जो हैं उन पे बेस करती हुई आउटपुट को प्रोड्यूस करते हैं. आई होप कि यहाँ तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा. अच्छा जी, नेक्स्ट हमारे पास है प्लॉटर्स. प्लॉटर्स मैंने जैसे बात की थी आपको कि आप इसको अगर डायग्राम गौर से देखें, दे आर लाइक योर प्रिंटर्स बट दे प्रोड्यूस्ड हार्ड कॉपी. और जैसे मैप्स होते हैं बड़े बड़े, आपके पास डिफरेंट ड्राइंग्स होती हैं, डिफरेंट चीजें जो आप प्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है. सो दीज आर व्हाट वी कॉल द प्लॉटर्स. आपके पास कंप्यूटर जनरेटेड मैप्स को अगर आपने हार्ड फॉर्म में लेना होता है तो आप आराम से उसको प्लॉटर पे प्रिंट कर सकते हैं. दे आर मोर एक्सपेंसिव देन एज कंपेयर टू द प्रिंटर्स. नेक्स्ट हमारे पास आ रहे हैं स्पीकर्स और हेडफोन्स. स्पीकर आर द आउटपुट डिवाइसेस दैट आर प्रोड्यूस्ड टू दैट आर हेयर टू गिव यू द प्रिंटेड फॉर्म आउटपुट. अच्छा जी, हमारे पास अब नेक्स्ट स्लाइड में है प्रिंटर्स. द मोस्ट सेकंड कॉमन फॉर्म ऑफ कंप्यूटर आउटपुट इज प्रिंटेड डॉक्यूमेंट्स. हम लोग जो हैं प्रिंटर्स जो है स्क्रीन्स के बाद दूसरा सबसे ज़्यादा यूज होने वाला आपका आउटपुट डिवाइस है कि जब हम अपनी इंफॉर्मेशन को प्रिंट करते हैं तो हमें ज़रूरत होती है कि हम उसे कहीं पे किसी जगह पे इंफॉर्मेशन को हमने जब काम कर लिया, फाइल या डॉक्यूमेंट जनरेट कर लिया और उसका रिकॉर्ड रखने के लिए हमें उसको फिजिकल एग्जिस्टेंस देना हो तो उसके लिए हमें प्रिंटर यूज़ करना होता है. हमारे पास प्रिंटर्स जनरली दो फॉर्म्स में आ रहा होता है, इम्पैक्ट प्रिंटर्स एंड नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स. अच्छा जी, है स्पीकर्स एंड हेडफोन्स आर यूज्ड फॉर योर आउटपुट डिवाइस आउटपुट जनरेशन. हमारे पास जितने भी सीडीज टेप्स डीवीडीज वो सारी अवेलेबल हैं, उनके साउंड जितने भी प्रोड्यूस किए जाते हैं वो आपके स्पीकर्स या हेडफोन को यूज करते हुए प्रेजेंट किए जाते हैं. मल्टीमीडिया या जिसको प्रोजेक्टर कहते हैं, जो कि आपने डेफिनेटली अपने क्लासरूम्स में देखा हुआ है, दिस इज एन अदर इलेक्ट्रो ऑप्टिकल मशीन. इलेक्ट्रो ऑप्टिकल मशीन इसलिए कहते हैं कि थ्रू रेज थ्रू लाइट्स जो है ये हमारी आउटपुट को प्रोजेक्ट कर देते हैं, हमें विजुअलाइजेशन देते हैं जो कि हमारे डेटा का, जो कि हमारा डेटा अवेलेबल होता है हमारी कंप्यूटर सिस्टम में. ये हमारे डिफरेंट डेमोन्स्ट्रेशन जो प्रोग्राम्स की है उसको बड़े परस्पेक्टिव में प्रेजेंट करने के लिए यूज होते हैं. अगर फॉर एग्जांपल हम अपने कंप्यूटर सिस्टम के साथ प्रोजेक्टर्स को अटैच कर देते हैं, इफ वी अटैच द प्रोजेक्टर्स विद द कंप्यूटर सिस्टम, व्हाट इज द बेनिफिट? द बेनिफिट इज दैट कि हम अपना सारा का सारा काम, फॉर एग्जाम्पल राइट नाउ जूम जो है, Zoom एक सॉफ्टवेयर कितनी हेल्प कर रहा है कि what is shown in my screen, what I am teaching to you, ये सारा का सारा आपके लिए एक्सेसिबल है. अब आपके पास जो आउटपुट डिवाइस है वो आपके लैपटॉप की, डेस्कटॉप की, मोबाइल फोन की स्क्रीन्स है. और दूसरी एक चीज जिससे आप विजुअली अपनी उसको देख रहे हैं, और दूसरी मेरी जो आवाज सुन रहे हैं वो आपके जो स्पीकर्स अटैच हैं आपके हेड सिस्टम्स के साथ वो आपको प्रेजेंट कर रहे हैं. अब हम पढ़ रहे प्रोजेक्टर के बारे में कि ये पूरे के पूरे कंप्यूटर सिस्टम की वर्किंग को दूसरों के लिए एक्सेसिबल कर देता है. हम थ्रू लाइट जो है इसको प्रोजेक्ट कर देते हैं एक स्क्रीन के ऊपर, दीवार पे, वेयर एवर यू इम्प्लीमेंटेड. अब ये डिपेंड करते हैं कि आपके जो प्रोजेक्टर है उसकी कॉस्ट जो है वो अगेन उसकी क्वालिटी के अकॉर्डिंग होगी. क्वालिटी के अकॉर्डिंग होने से मुराद ये है
जो आपका जितनी अच्छी ब्राइटनेस होगी, जितनी अच्छी सिस्टम की रेजोल्यूशन होगी, जितनी अच्छी उसकी वर्किंग होगी आप कह सकते हैं, उतना ज्यादा ही वो क्या होगा, कॉस्टली होगा हमारा प्रोजेक्टर सिस्टम। दिस इज अनदर टाइप ऑफ योर आउटपुट डिवाइसेस। ओके, अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो मेरा एक क्वेश्चन है, आप माइक्रोफोन अनम्यूट करके मुझे आंसर करेंगे। व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन हार्ड कॉपी एंड सॉफ्ट कॉपी ऑफ आउटपुट? मैम, हार्ड कॉपी वो जिसे हम टच कर सकते हैं, सॉफ्ट वो जिसे हम टच नहीं कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैम, जैसे हम प्रिंटर से अगर कुछ प्रिंट आउट करेंगे तो वो हार्ड कॉपी आउटपुट होगा, और अगर हम वैसे कैलकुलेशन वगैरह कर रहे हैं और उसका कोई आंसर आ रहा है तो वो सॉफ्ट में होगा। कौन सा डिवाइस जो है वो हमें हार्ड कॉपी जनरेट करके देगा? प्रिंटर। और इसके अलावा स्पीकर? नहीं, स्पीकर की आउटपुट हार्ड नहीं होगी, आप अपनी आवाज को कैसे टच करेंगे स्पीकर से? प्लॉटर, हमने एक और डिवाइस पढ़ा है प्लॉटर, दैट इज लाइक प्रिंटर, जो कि बड़े लेवल पे आपकी प्रिंटिंग करने के लिए आपके लिए हेल्पफुल होते हैं, ड्राइंग्स को, मैप्स को एटसेट्रा। और आपकी जो कंप्यूटर स्क्रीन की आउटपुट होगी वो किस टाइप की होगी मैम? सॉफ्ट कॉपी। यस, कंप्यूटर स्क्रीन जो कि आपकी आपके सामने अवेलेबल है डिस्प्ले में, दैट इज सॉफ्ट कॉपी। सो यहाँ तक आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? What is the difference between another question is here? What is the difference between output and output device? Unit of computer that generates the output is output device. और जो हमें इंटर जो हम इंटर करते हैं अपनी इनपुट देते हैं और जो हमें आउटपुट मिलता है उसका मतलब प्रोसेस होने के बाद जो आंसर आता है हमारा वो हमारी आउटपुट है, और जिस जो प्रोसेस हो रहा होता है वो सॉफ्टवेयर करवा रहा होता है, और जिसमें हो रहा होता है जिस कंपोनेंट के थ्रू हो रहा था वो आउटपुट डिवाइस होता है। बिल्कुल ठीक आपका आंसर है, शाबाश बेटा। आउटपुट इज द इंफॉर्मेशन दैट इज प्रोसेस्ड बाय द कंप्यूटर सिस्टम एंड इट इज प्रेजेंटेड टू द यूजर। अब द डिवाइस दैट इज यूज्ड टू प्रेजेंट द इंफॉर्मेशन इज नोन एज आउटपुट डिवाइस। सो आई एम वेरी हैप्पी कि आप लोगों के कॉन्सेप्ट अभी तक बिल्कुल क्लियर है। अब नेक्स्ट हम स्टार्ट करने जा रहे हैं योर टॉपिक सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसको आप कहते हैं CPU, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। आपका सिस्टम यूनिट जो है इट इज टोटली डिफरेंट फ्रॉम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ये आप देख सकते हैं कि जो CPU होता है वो आपके मदर बोर्ड पर लगी हुई एक छोटी सी चिप का नाम है, जिसको मैं जिसके ऊपर कर्सर लेके जा रही हूँ। ये एक छोटी सी चिप है, तो आप क्या करते हैं, आप जो इसको माइक्रो प्रोसेसर भी कह देते हैं, प्रोसेसर भी कह देते हैं, अदरवाइज दिस इज द ब्रेन ऑफ योर कंप्यूटर। देखिए, इतनी छोटी सी चिप जो है वो पूरे कंप्यूटर सिस्टम के एप्लीकेशंस के लिए रिस्पॉन्सिबल है। आपका जो CPU होता है इट इज रिस्पॉन्सिबल कि आपकी सीक्वेंस ऑफ इंस्ट्रक्शंस जो है, जो प्रोग्राम है वो कैसे एग्जीक्यूट होगा, मेमोरी में डेटा कैसे स्टोर होगा, मेमोरी से CPU में को डेटा कैसे ट्रांसफर किया जाएगा। अगर आप फाइल को पे काम कर रहे हैं, इफ यू वांट टू सेव डेटा तो वो स्टोरेज में कैसे सेव होगा, यूजर की इनपुट को अंडरस्टैंड करना, उसके अकॉर्डिंग सारी प्रोसेसिंग करना, प्रोसेसिंग करने के बाद आउटपुट को यूजर को ट्रांसफर करवाना, की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? CPU की, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट की। दैट्स व्हाई वी कॉल इट द ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर सिस्टम। अब ये वाली बात यह है कि अब हमारे जो CPUs हैं वो सिर्फ डेस्कटॉप या लैपटॉप्स में अवेलेबल नहीं है, हमारे पास जो डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं वो भी रिलाय करते हैं सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट पे। किस लिए? ताकि उनका प्रोसेस किया जा सके। हमने बात की थी इनपुट की और फिर आउटपुट की। वी ट्राई टू अंडरस्टैंड इनपुट एंड इनपुट डिवाइसेस इन प्रीवियस लेक्चर्स, एंड वी देन डिस्कस्ड अबाउट आउटपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस। Input is supplied from the user and output is given by the computer system to the user. तो जो सेंटर में प्रोसेस का नाम है, इस प्रोसेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी सारी की सारी किसके ऊपर है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के ऊपर।
सीपीयू इज रिस्पॉन्सिबल कि वो यूजर की सप्लाइड इनपुट को अंडरस्टैंड करके उसके अकॉर्डिंग प्रोसेसिंग करे और उसके बाद प्रोसेसिंग करने के बाद यूजर को प्रॉपर आउटपुट जो है वो जनरेट करे. यूजर जो आपका ये सारा का सारा सिस्टम जो है इट इज डिपेंडेंट ऑन डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोग्राम्स. आपके मोबाइल फोन्स, डीवीडी प्लेयर्स, आपकी जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं, ये सारे के सारे इनके अंदर एक सीपीयू अटैच होता है, एक प्रोसेसिंग यूनिट अटैच होता है. इट इज लोकेटेड ऑन द मदरबोर्ड. जैसे आपको ये पूरा बोर्ड नजर आ रहा है उसके ऊपर ये छोटी सी एक चिप है जिसको हम कहते हैं सीपीयू. अब ये इसकी जो स्पीड ऑफ प्रोसेसिंग है ये 500 मेगाहर्ट्ज़ MHz मेगाहर्ट्ज, GHz गीगाहर्ट्ज, ये डिपेंड करता है कि प्रोसेसिंग यूनिट जो है आपका कितना लगा है. जितनी ज्यादा उसकी प्रोसेसिंग पावर होगी उतनी ज्यादा उसकी कैपेसिटी होगी कि वो चीजों को प्रोसेस कर सके. ये यूजुअली जितने भी कंप्यूटर सिस्टम होते हैं आपके सीपीयूज जो होते हैं वो 500 मेगाहर्ट्ज से 2.5 गीगाहर्ट्ज के दरमियान होते हैं जो कि इनकी प्रोसेसिंग पावर है. मेगाहर्ट्ज, गीगाहर्ट्ज ये यूनिट है उसकी प्रोसेसिंग पावर को मेजर करने के लिए. Parts of computer, CPU. CPU के basically divided into three parts. CPU के जो parts हैं वो ALU और CU है. इसके अलावा third section होता है registers का, जो कि आपकी CPU central processing unit के लिए working करता है. अब ये क्या है? ALU stands for arithmetic logic unit and CU stands for control unit. Arithmetic and logic unit. पहले सीपीयू के अंदर कितने यूनिट्स हैं? दो, ALU अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट और दूसरा है कंट्रोल यूनिट. अरिथमेटिक लॉजिक जितने भी आपकी कैलकुलेशंस है, जितने भी ऑपरेशंस है ना, अरिथमेटिक ऑपरेशन कहते हैं प्लस माइनस एड सब्ट्रैक्ट मल्टीप्लाई डिवाइड एंड एटसेट्रा, जितने भी ऑपरेशंस हैं वो सारे के सारे आपके परफॉर्म किए जाते हैं आपके अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट से. उसके बाद आप जो है डेटा जो है मेमोरी से कंप्यूटर सीपीयू फेच करता है. मेमोरी से फेच करने के बाद ऑपरेशन परफॉर्म किया जाता है. ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद आपकी आउटपुट प्रोड्यूस की जाती है. ALU इज डिवाइडेड इनटू अरिथमेटिक यूनिट एंड लॉजिक यूनिट. A फॉर अरिथमेटिक एंड L फॉर लॉजिक यूनिट. अरिथमेटिक यूनिट जो है वो सारे एडिशन सब्ट्रैक्शन जैसे मैंने पहले बात की ये फंक्शंस परफॉर्म करता है. लॉजिकल यूनिट जो है वो सारे लॉजिकल ऑपरेशंस के दरमियान जितने भी आपके लॉजिकल ऑपरेशंस हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये वैल्यू छोटी है, ये वैल्यू बड़ी है, ये लॉजिकल बात है. दो वैल्यूज के दरमियान कंपैरिजन, ये दो वैल्यूज बराबर है, उनमें राइट वैल्यू छोटी है या लेफ्ट वैल्यू छोटी है, जो लॉजिकल कंपैरिजन है वो सारे लॉजिकल यूनिट जो है लेस देन इक्वल टू ग्रेटर टू, ये सारे लॉजिकल यूनिट जो है वो परफॉर्म करता है. सीपीयू का जो थर्ड पार्ट है आपके पास वो होता है रजिस्टर्स. रजिस्टर छोटी सी मेमोरी होती है जो कि सीपीयू के अंदर होती है छोटे छोटे सेल्स की शेप में. अ प्रोसेसर हैज इट्स ओन मेमोरी. सीपीयू की अपनी मेमोरी है जिसको हम कहते हैं रजिस्टर. आपके जो रजिस्टर्स होते हैं वो उस डेटा को कैरी करते हैं जो कि टेम्परेरली किसी भी एक्शन को परफॉर्म करने के लिए जरूरी होता है. जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने दो नंबर्स को ऐड करना है. राइट नाउ कंप्यूटर जिन दो नंबर्स को ऐड कर रहा है उनसे रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन जो है वो रजिस्टर में स्टोर कर लेगा टेम्परेरी तौर पे. जैसे ही प्रोसेसिंग खत्म होगी देयर आर वो वैसे ही उसको उसकी मेमोरी फ्री हो जाएगी ताकि अगले एक्शन को परफॉर्म किया जा सके स्टोर करके. टोटल नंबर ऑफ रजिस्टर्स जो कि प्रोसेसर में होते हैं वो 13 होते हैं. अब अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट गेट डेटा फ्रॉम रजिस्टर्स एंड स्टोर इट टू रजिस्टर टू परफॉर्म अरिथमेटिक लॉजिक ऑपरेशन. जैसे मैंने अभी बात की, अब आपका अरिथमेटिक यूनिट जो है वो एडिशन परफॉर्म करे दो नंबर्स के दरमियान. अब वो दो नंबर्स को टेम्परेरली जो है वो स्टोर करेगा, उनके ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म करेगा और ये काम जो है ये रजिस्टर की यूटिलाइजेशन तब तक होगी जब तक सीपीयू कोई ट्रांजेक्शन जो है वो प्रोसेस जो है वो कर रहा होगा. रजिस्टर्स में डेटा जो है वो मेन मेमोरी में से आता है. अब इसके बारे में हमारी सब्सिक्वेंट लेक्चर्स में आप डिस्कस करेंगे कि मेमोरी क्या है. अक्सर आपने डेफिनेटली नाम सुना होगा रैम का, रैंडम एक्सेस मेमोरी. आप जो स्मार्टफोन यूजर्स हैं वो तो डेफिनेटली जानते होंगे जब आप खरीदते हैं इसकी रैम कितनी है, जितनी अच्छी मेमोरी होगी आपको पता है कि उसकी प्रोसेसिंग भी डेफिनेटली बहुत अच्छी होगी.
सो आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए हम अब सब्सिक्वेंट सेक्शंस में पढ़ेंगे. दूसरा पार्ट है जो कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का है, दैट इज कंट्रोल यूनिट. कंट्रोल से आपको नाम से ही समझ आ रहा होगा, देखिए ये सीपीयू है आपका जिसको हमने प्रोसेस का नाम दिया था. व्हेन वी हैड स्टार्टेड डिस्कसिंग, यहाँ हम एक सर्कल बनाते थे जिसको कहते थे ये प्रोसेस है. अब हम उसमें उनके सेक्शन दिखा रहे हैं, किसके सेक्शन, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के, जिसके तीन सेक्शंस है, एक अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, कंट्रोल यूनिट एंड रजिस्टर्स. वी हैड डिस्कस अबाउट अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट. अरिथमेटिक यूनिट आपके अरिथमेटिक फंक्शंस के लिए, लॉजिकल यूनिट आपके लॉजिकल फंक्शंस के लिए. अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं कंट्रोल यूनिट. कंट्रोल एज यू कैन अंडरस्टैंड फ्रॉम द नेम, कंट्रोल यूनिट कंट्रोल्स द एक्टिविटीज ऑफ इनपुट आउटपुट डिवाइसेस ऑफ योर कंप्यूटर और इट कंट्रोल्स ऑल द एक्टिविटीज रेलेवेंट टू द प्रोसेसिंग. सारे ये आप, इट इज हियर रिटन हियर, इट एक्ट्स लाइक अ पुलिस इंस्पेक्टर. पुलिस इंस्पेक्टर मींस दैट इट इज कंट्रोलिंग द ऑल ट्रैफिक दैट इज कमिंग एंड आउट गोइंग आउट फ्रॉम द कंप्यूटर सिस्टम. इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द एक्चुअल एंड करेक्ट फंक्शनैलिटी ऑफ योर सिस्टम. This is the duty of control unit, that it obtains different type of instructions from the programs that are already stored in the computer system. It will understand the instruction of the user, that you what user wants to do, and this is its responsibility, that according to instruction every function should work correctly. So this is control unit is responsible for the correct and on time working of processing of the computer system. So actual processing is done by arithmetic logic unit, and control unit controls the activities so that there should not be any type of disturbance. We are coming towards the primary memory, that is known as random access memory. We had discussed registers obtain the data from main memory. So this main memory, all the programs are temporarily stored in main memory. What is that? Main memory is your primary memory, and we call it random access memory, RAM. It has two types. Primary memory jo hai, it has two types, that is directly connected to the processor. Processor directly stores and gets information from main memory. Memory has two types, RAM and ROM. RAM stands for random access memory and ROM stands for read only memory. In the subsequent next lecture we shall start with the discussion of memory. Yahan tak humne jo discuss kiya hai, we had discussed output and output devices, types of output, soft copy and hard copy. Then we had discussed about the central processing unit, that is the processor or the brain of computer. It is divided into arithmetic logic unit, control unit and registers. We had tried to discuss about the functionality of this section. Is there any question, beta? Aapka koi sawal? Is there any question? Ma'am, control unit dobara bata dein. Control unit aapka jo hai, it is responsible to control the activities. Isne processing nahi karni, isne control karna hai. Jaise for example, ek exam ho raha hai, theek hai? All the students are taking care. Jo invigilation mein jo teacher hai ya jo person hai, जो मेंबर है, ऑफिसर है, वो क्या कर रहा है, वो कंट्रोल कर रहा है कि एग्जाम सही से हो जाए, कि काम सही से कंप्लीट हो जाए, जिस रजिस्टर से जो इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग को चाहिए वो उसे मिल रही है, कंप्यूटर में जो स्टोर प्रोग्राम आपने है उसके मुताबिक सही से हो रही है, आप 2+2 ऐड कर रहे हैं, तो ये काम सही से परफॉर्म होना चाहिए. So these are the activities of control unit. कि इसका काम ये है कि instructions को सही तरीके से memory से get करने के बाद process किया जाए, सही से result वापस memory में store हो जाए, user से सही तरीके से input आ जाए, user को सही तरीके से output supply कर दी जाए. Control unit चीजों को control करना इसकी responsibility है. आज की अच्छी बात कौन बताएगा? मैम, जो सवाल नहीं उठाते वो मुनाफिक हैं. जो सवाल नहीं उठाते वो मुनाफिक हैं, ये कोट है या किसी की सेइंग है? यस मैम. और जो मैम जिनके जहन में सवाल नहीं आता वो गुलाम होते हैं, ये कोट है.
मुनाफे के मुझे थोड़ी इसमें मुनाफ़त के लिए जरूरी तो नहीं है कि वो सवाल उठा करे, ऐसी बात तो नहीं। समटाइम ये होता है कि अंडरस्टैंडिंग हो जाती है, समटाइम ये होता है कि जो लिसनर है वो उसको बहुत ज्यादा इतना उसमें नॉलेज नहीं होता या वो इतना इंटेलिजेंट नहीं होता, उसके उसको समझ ये नहीं आता कि सवाल क्या करूँ। मुनाफिक होना कोई जरूरी तो नहीं है। ठीक है, ये कोड होगा, अगर आप शेयर करना चाहें ये किसका कोड है। मैम वो नहीं लिखा हुआ। अच्छा चले, थैंक यू फॉर शेयरिंग। लेकिन जो सवाल नहीं उठाते ये जरूरी नहीं है, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीजें हो जाती है। एक शायनेस हो जाती है कि आप शर्म महसूस करते हैं, एक ये हो जाता है कि आपको सम पता ही नहीं चलता कि यार ये भी एक क्वेश्चन हो सकता था। आप सम टाइम ऐसा होता है कि दूसरों के साथ इतने फ्रैंक नहीं होते कि आप उनके साथ सवाल उठा सकें। चले खुश रहें, दूसरों की जिंदगियों में कोशिश करें कि आसानी बढ़े। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।